भारत सदा से सांस्कृतिक विविधता का केंद्र और इसी सांस्कृतिक विविधता से भरा है गोवा गोवा की मनमोहक प्राकृतिक सुन्दरता और विविधता से भरे त्योहारों के कारण ही देश-विदेश की पर्यटक यहां खिचे चले आते हैं और बनाते हैं गोवा को भारत का सर्वाधिक प्रचलित पर्यटन क्षेत्र लेकिन पर्यटन के इस विश्व प्रसिद केंद्र ने खेल के क्षेत्र में नए आयाम चूने के प्रयास शुरू किये खेलों की दुनिया में राश्ट्रिय ही नहीं अंतर राश्ट्रिय कारेक्रमों का हिस्सा बनने के लिए और गोवा की खेल भावना को बढ़ाना गोवा की प्राथमिक्ताओं में शामिल हो गया गोवा में लगातार विक्सित हो रहा विश्वस्तरिय स्पोर्ट्स इंफ्रस्ट्रक्चर इसको प्रतिबिम्बित कर रहा है गोवा को पहले फुटबॉल के लिए ही जाना जाता था लेकिन बढ़ते वाटर स्पोर्ट्स के साथ अपनी खेल संस्कृती को जीवंत करते हुए गोवा पारंपरिक खेलों को भी एक नई उचाई पर ले जा रहा है मलकंब, लागोरी, खोखो, कबड़ी और योगासन जैसे खेलों में बढ़ती प्रतिभागिता गोवा के खिलाडियों के जजबे का उदाहरन बन रही है गोवा में बेहतर खेल प्रशिक्षन, अत्याधुनिक सुविधाओं और विश्वस्तरिय स्पोर्ट्स इंफ्रस्ट्रक्चर खेलों की दिशा में गोवा के नवी उवकों को आकर्शित कर रहा है स्पोर्ट्स हमारे वसुधैव कुटुम कम यानी वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर के भाव को भी श्रसक्त करता है इसलिए हमारी सरकार हर्श्तर पर खेल को बढ़ावा देने के लिए पूरी प्रतिवध्यता से काम कर रही है गोवा, कई राष्ट्रिये एवं अंतराष्ट्रिये खेल प्रतिवध्यताएं आयूजित कर अपनी बढ़ती खेल भावना को दिखाता रहा है लूसोफोनिया गेम्स 2014 फीफा अंडर 17 मैन एंड विमन वर्ल्ड कम वर्ल्ड टेबल टेनिस चैंपिंशिप पॉलिबॉल वर्ल्ड बीच प्रोट्वर चैंपिंशिप जैसे अंतराष्ट्रिये स्तर के आयोचन गोवा और यहां के खेल इंफ्रस्ट्रक्चर के सामर्थे का बखान कर रहे हैं पॉलिम्पिक मिशन 2036 को सफल बनाने की दिशा में ये सामर्थे और बढ़ता रहेगा और इसी कड़ी में गोवा मेजबानी कर रहा है 37 वे नैशनल गेम्स की अभी तक के सरवाधिक 45 खेलों के साथ मुख्यमंत्री प्रमोज सावंत का विश्वास है नैशनल गेम्स गोवा के युवाओं का उत्साह बढ़ाएगा जिससे गोवा का स्पोर्ट्स एकोसिस्टम और खेल भावना मजबूत होगी और गोवा के लोगों के विक्दित्व का विकास होगा ये गोवा के होसलों की होगी अगनी परीक्षा और बढ़ते उत्साह की लहरों पर गोवा आगे बढ़ता रहेगा तो आईए हम भी खिलाडियों के होसलों को बढ़ाते हैं 37th National Games Goa 2023